बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद समीद की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक आज इतवार 12 जून के रोज़ मुल्क का मौसम कैसा रहेगा, कौन कौन से इलाकों में गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश का इम्कान और शदीद गर्मी की मौजूदा लहर कब ख़त्म होगी, और 16-17 जून से आने वाले बारिशों के नए सिलसिले की सूरत हाल क्या होगी। ताज़ा तरीन रिपोर्ट के साथ हाजिर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाजमी करें। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक मगरबी हवा और ऊपरी मानसून के बायस मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं बारिश और कहीं आंधी चलने का सिलसिला जारी है, जबकि कराची समेत पाकिस्तान के साहली पट्टी पर भी समुद्री बादल आने और हल्की बारिश का इम्कान है। महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक आज इतवार के रोज़ पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा समेत मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ आंधियाँ चलने और बारिश का इम्कान है। तमाम मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मौसम खुशगवार रहने का इम्कान है। तमाम सूबों की मौसम पर तफसीली बात की जाए तो लसबेला, तुर्बत, खोजदान, ज़ोबर, खान कोलू, सिब्बी, केच समेत सूबा बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों, मरी, इस्लामाबाद, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, पेशावर, एबटाबाद, चारसदा, कोहिस्तान, चित्राल, सवात, मर्दान, बाजौर, खैबर, डीआई खान, बन्नू, कुआर समेत खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों, सक्खर, लारकाना, जैकोबाद, दादू, जोई, मोरो, सेवन, सकरन, नवाबशाह, गढ़, शिकारपुर, घोटकी, पनवाकिल, मीरपुर, मथेलो समेत सूबा सिंध के बाज़ जिला में बारिश का इम्कान है, जबकि खितो, पटवार, अटक, झेलम, चकवात, सरगोदा, झंग, फैसलाबाद, खुशाब, बकर, लिया, मियावली, नारवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, डीआई खान, लाहौर, मंडी, बावलदीन, राजनपुर, भावलपुर, मुल्तान समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद तूफ़ानी हवाएं चलने और गरज चमक के साथ कहीं कहीं बारिश और ओले पड़ने की तवक्को है, जिसकी वजह से आने वाले 2 दिन गर्मी की शिद्दत में कमी आएगी। तब नाज़रीन 2 दिन बाद दर्जा हरारत फिर से 48 से 50 सेंटीग्रेड पर पहुंचने का इम्कान है। 16, 17 और 18 जून से प्री मानसून बारिशों के नए और इंतहाई ताकतवर सिलसिले के बायस पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और शुमाल मशरक़ी बलूचिस्तान के ज़्यादातर इलाकों में शदीद गरज चमक के साथ 50 से 100 मिलीमीटर तक मूसलाधार बारिशों का इम्कान है। इस दौरान कराची समेत सिंध में भी कहीं कहीं बारिश और ओले पड़ने की तवक्को है। तमाम 15 जून के बाद गर्मी की मौजूदा लहर ख़त्म होने का इम्कान है और मानसून बारिश के बायस मौसम खुशगवार होने का इम्कान है।